अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, तूने इस बार गरीबों से कुर्बानी दी। हम तो इसके लायक भी नहीं थे, लेकिन तूने हमें इस लायक बनाया। अल्लाह तू रहीम और गफूर है। चलो बच्चों, गरीबों में ये गोश्त तकसीम करके आते हैं, ताकि बकरे का गोश्त हर एक गरीब के घर हो सके। कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जिनके घर बकरे का गोश्त पहुंच भी नहीं पाता है। इस बार हम लोगों के घर पहुंचाएं। हर कंजूस सेठ सारा बकरा फ्रिज में भर देता है। तो मैं कई दिनों तक बकरा ही खाऊंगा। वो क्या देखता है कि फ्रिज में अभी तक कुर्बानी का गोश्त रखा हुआ था। अरे सेठ जी, काफी दिन हो गए, अभी तक कुर्बानी का गोश्त रखा है, आपने बांटा नहीं क्या उसे? अरे ये तो मैं ही खाऊंगा ना बट्टू। सेठ जी, कुर्बानी का गोश्त जल्द से जल्द बांट देना चाहिए, नहीं तो जन्नत में बकरा दर्द में रहता है।